तो गाइज आज आप लोगों को दिखाना है कि हमें बहादुर घोड़ा खरीदना चाहिए या दिलों की धड़कन स्वराज को खरीदना चाहिए। कमेंट में दिखाना। दोस्तों हुआ ऐसा था, सुबह उठकर मैं और मेरा दोस्त चले जाते हैं ट्रैक्टर देखने के लिए, तो ब्लैक घोड़े में भरा लेते हैं। रास्ते में से 100 रुपए का डीजल हम देखते हैं महिंद्रा 275 हमें बिल्कुल ही पसंद नहीं आया था, इस कारण हम चले जाते हैं दूसरे शोरूम पे और यहाँ पर देखते हैं 475 जो की बहुत बढ़िया था। यह बहादुर घोड़ा पापा को पसंद नहीं आया, इस कारण हम चले जाते हैं स्वराज के शोरूम पर। यहाँ पर मैं स्वराज की टेस्ट ड्राइव करके देखता हूँ कि दोस्तों चलने में बहुत ही स्मूथ था। अब आप लोग दिखाओ कौन सा बुक कराए, हम बाद में मिलते हैं अगले व्लॉग में। तब तक के लिए अपने भाई को सब्सक्राइब कर लो।